नैनीताल भोटिया मार्केट। ये देखिए, ये मंदिर को जाने वाला रास्ता। किनारे की जितनी दुकानें देखिए, दुकानें यहाँ से शिफ्ट कर दी गई हैं, हटा दी गई हैं। निर्माण कार्य बहुत जोरों पे चल रहा है इधर, ये आप देख सकते हैं। ये नैनीताल गुरुद्वारा। ये देखिए, मैं मां नैना देवी टेम्पल मंदिर। और इधर बीच में देखिएगा सारी दुकानें हट गई हैं, बीच की सारी दुकानें देखिए हट गई हैं। ये देखिएगा, दुकानें सब हटा दी, इनको इधर इस तरफ शिफ्ट कर दिया गया दुकानों को इधर। ये पार्किंग डीएससी ग्राउंड, मलीताल डीएससी ग्राउंड के किनारे पे बनी हुई पार्किंग। आज दिन रविवार का है, काफ़ी अच्छी संख्या में देखिए पर्यटक बहुत अच्छी संख्या में आज यहाँ पर घूम रहे हैं। निर्माण कार्य बहुत जोरों पे चल रहा है यहाँ पर, ये आप देख सकते हैं। मौसम में धुंध है, कोहरा लगा हुआ है, पूरी तरीके से धूप नहीं आ रही है। ये देखिए, ये दुकानें नैना देवी मंदिर के बगल से ये इधर आगे शिफ्ट कर दी गई हैं, ये आप देख सकते हैं।